पाक भारत मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे शुरू होगा। मौसमियाती रिपोर्ट के मुताबिक एतवार के रोज न्यूयॉर्क में बारिश का बहुत ज्यादा इम्कान है। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत मैच वाले रोज 51% बारिश का इम्कान है और बारिश मकामी वक्त के मुताबिक मैच शुरू होने के आधे घंटे बाद मुतवक्के है। चूंकि पाक भारत मैच दिन में होगा, लिहाजा इम्कान है कि बारिश की सूरत में इजाफी वक्त भी दिया जा सकता है और इसलिए बारिश के इम्कान के बावजूद उम्मीद है कि शायकीन को पूरे 20 ओवर का मैच देखने को मिले।